नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपने चैनल समग्र एकेडमी में। और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं बाल विकास एवं शिक्षण विधि के अपना तीसरा सैंपल पेपर, जो कि अपने यूपी टेट के लिए महत्वपूर्ण है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला है, अभिप्रेरणा का वर्गीकरण होता है। क्या है? अभिप्रेरणा का वर्गीकरण होता है। पहला ऑप्शन है स्वाभाविक तथा कृत्रिम, दूसरा है कम महत्वपूर्ण, तीसरा है जन्मजात तथा अर्जित, और चौथा है अभिप्रेरणा का प्रलोभन। या अब बताना है इनमें से कौन सा सही होगा। तो अभिप्रेरणा मतलब कोई भी चीज़ को सीखना जिस आधार पर किया जाता है वो क्या होता है? अभिप्रेरणा। स्वाभाविक तथा कृत्रिम होती है। कम जन अरे भैया, अभिप्रेरणा जो चीज़ रहेगी समान बच्चों में जन्मजात रहेगी। और अर्जित मतलब अर्जित की जा सकती है, उसमें चेंज लाया जा सकता है। ठीक है। सीखने की प्रक्रिया में सीखने का स्थानांतरण हो सकता है। क्या हो सकता है? सकारात्मक, नकारात्मक, शून्य या ये सभी। दूसरे का सभी को पता है, सकारात्मक भी हो सकता है, नकारात्मक भी हो सकता है, शून्य भी हो सकता है। अर्थात इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर टी। कभी भी यूपी टेट में अगर आपके क्वेश्चन आते हैं तो मोस्टली आप करना ऑल वाले टिक या A+B दोनों वाले टिक पहले, इनकी प्रायोरिटी लेना अगर आते नहीं है तो, वरना सिंगल एक रखना। ठीक है। निम्न में से कौन सा मत अंतर्दृष्टि द्वारा सीखने की व्याख्या करता है? पहला मनोविश्लेषणवाद, व्यवहारवाद, संबंधवाद या गेस्टल्टवाद। क्या करना है? अंतर्दृष्टि द्वारा। अंतर्दृष्टि द्वारा। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा गेस्टल्टवाद, मतलब वर्दीमार गुप्ता वाला। किस मनोवैज्ञानिक ने सीखने की सामग्री के रूप में निरर्थक शब्दों का प्रयोग किया है? विलियम जेम्स, स्किनर, एवेस्ट्रॉस या बर्टलेट ने। तो किस मनोवैज्ञानिक सीखने की सामग्री के रूप में निरर्थक शब्दों का प्रयोग? तो चौथे का अपना राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, एबिंगहॉस ने। सीखने के नियम दिए। किसी भी चीज़ को सीखने के नियम किसने दिए? पावलोव ने, स्किनर ने, थॉर्नडाइक ने या कॉलन ने। तो बच्चे को पता है, जितने भी मनोवैज्ञान पढ़े हुए, तत्परता का नियम, अभ्यास का नियम किसने दिया है? थॉर्नडाइक ने। सीखने के सीखना है व्यवहार में परिवर्तन, अनुभव तथा अभ्यास का परिणाम, व्यवहार में अपेक्षाकृत स्थायी परिवर्तन या ये सभी। तो सीखने का मतलब मूल रूप से ये सभी। हमने जब पहले भी समझाया है, अगर कभी ये सभी आया तो उससे पहले देखो। तो व्यवहार में भी परिवर्तन आता है सीखने से, अनुभव में भी परिवर्तन आता है, परिमाण में भी, व्यवहार की अपेक्षा का स्थायी परिवर्तन, तीनों होते हैं। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। शारीरिक वृद्धि और विकास को कहते हैं। शारीरिक वृद्धि हो रही है और विकास, तत्परता, अभिवृद्धि, अनुशासनता या गतिशीलता। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा अभिवृद्धि। ठीक। चिंतन संज्ञानात्मक पक्ष में एक मानसिक क्रिया है। एक कथन किसने दिया? चिंतन संज्ञानात्मक में, संज्ञानात्मक मतलब कॉग्निशन डेवलपमेंट में, कॉग्निशन डेवलपमेंट में मानसिक क्रिया है क्या? चिंतन। तो ये बताना कि किसने कहा था? तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा रॉस। रॉस ने चिंतन के बारे में बहुत सारे कथन प्रतिपादित किया है, जो संज्ञानात्मक पक्ष में एक मानसिक क्रिया द्वारा समझाया गया है। बाल मनोविज्ञान के आधार पर कौन सा कथन सर्वोत्तम है? सारे बच्चे एक जैसे होते हैं, कुछ बच्चे एक जैसे होते हैं, कुछ बच्चे विशिष्ट होते हैं, प्रत्येक बच्चा विशिष्ट होता है। तो जो बाल मनोविज्ञान है इसमें देखो, कुछ वाले बच्चे तो वैसे ही हट जाएंगे, बचेंगे सारे बच्चे एक जैसे होते हैं, यहाँ पर प्रत्येक बच्चा विशिष्ट होता है। प्रत्येक बच्चा मतलब हर एक बच्चा विशिष्ट होता है, यहाँ पे सारे बच्चे एक जैसे होते हैं। लेकिन बाल मनोविज्ञान के आधार पर पूछा है तो इसका हो जाएगा प्रत्येक बच्चा विशिष्ट होता है, मतलब हर बच्चा स्पेशल है। एवरी चाइल्ड इज आ स्पेशल चाइल्ड। क्या है? स्पेशल चाइल्ड है। ठीक है। एवरी चाइल्ड प्रत्येक बच्चा, ये नहीं हर एक बच्चा, प्रत्येक मतलब हर, सारे बच्चे। बाल मनोविज्ञान का केंद्र बिंदु है अच्छी शिक्षा, बालक, शिक्षण प्रक्रिया या विद्यालय। तो बाल मनोविज्ञान का शिक्षण मतलब केंद्र बिंदु क्या है? बालक। अरे उसी को तो सेंटर में रख के काम करोगे। किसने कहा था? जॉन डीवी ने। क्या कहा था? त्रिआयाम है, जिसमें एक पे चिल्ड्रन रहता है, एक पे उसका टीचर रहता है और एक पे उसकी सोसाइटी, वातावरण या स्कूल रहता है। ठीक है। जिसमें से केंद्र पर कौन सा है? चिल्ड्रन वाला। ठीक। अच्छी स्मृति की विशेषताएं। अच्छी स्मृति मतलब गुड मेमोरी की क्वालिटी क्या है? शीघ्र पुनः स्मरण, शीघ्र पहचान, अच्छी अवधारणा। तो ये सभी उसे अच्छी जल्दी से जल्दी याद हो जाएगा, शीघ्र कोई भी चीज़ की पहचान कर लेगा, अच्छी समझ हो जाएगी और ये हो जाएगा। संवेग शब्द का शाब्दिक अर्थ है संवेग। संवेग मतलब कोई भी प्रकार का इमोशन। क्या? इमोशन। क्रोध एवं भय हो सकता है, स्नेह एवं प्रेम हो सकता है, उत्तेजना या भाव में उथल पुथल, या चौथा ऑप्शन है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो 12 का राइट ऑप्शन हो जाएगा उत्तेजना या भाव, क्योंकि क्रोध और भय, क्रोध उत्तेजना है, भय एक भाव है, स्नेह एक भाव है, प्रेम एक भाव है। तो दोनों उत्तेजना या भाव में उथल पुथल। ठीक है।
कौशल सीखने की पहली अवस्था है यथार्थता, कल्पनाशीलता, समन्वय या अनुकरण। किसी भी चीज़ का अनुकरण करना मतलब किसी को देख के कोई चीज़ सीखना। कल्पना शक्ति मतलब अपनी क्रिएटिविटी से सीखना। यथार्थता जो चीज़ हकीकत में है उसका समन्वय करना अपने वर्तमान के क्रियाकलापों के साथ। तो कौशल क्या है? कौशल अपने एक प्रकार का अनुकरण है जो अपन लोग दूसरे से सीखते हैं, चाहे वो टीचर हो, गाइडेंस हो, उसकी फैमिली परिवार हो, या उसकी सोशल मतलब सामाजिक परिवेश हो, उसका जितना भी, ठीक है। तो इन सबसे क्या करता है? अनुकरण करता है, और वो उसके सीखने की पहली अवस्था है। बच्चा सबसे पहले कहाँ से सीखेगा? माता पिता से या अपने समाज परिवेश से। मानसिक आयु के प्रत्यय की सर्वप्रथम प्रयोग किया हमने बहुत अच्छे से बताया है। मानसिक आयु मतलब मेंटल एबिलिटी सबसे पहले किसने बताई है? थॉर्नडाइक, गिलफोर्ड, स्पीयरमैन या बिने साइमन। जो तो 14 का अपना राइट ऑप्शन हो जाएगा बिने और साइमन। बुद्धि का बताया था बिने ने, और बिने साइमन ने मिलकर बनाया था मेंटल एबिलिटी का। शैशवावस्था के लिए उत्तम शिक्षण विधि है। शैशवावस्था के लिए उत्तम विधि मॉन्टेसरी, खेल, फ्रॉबेल, किंडरगार्टन विधि, ये सभी। तो शैशवावस्था के लिए मूल रूप से मारिया भी है, खेल विधि भी है, किंडरगार्टन भी, मतलब ये सभी। बाल विकास में प्रक्रिया पर बल है, वातावरण और अनुभव की भूमिका पर बल है, गर्भावस्था से किशोरावस्था तक की अध्ययन होता है उपरोक्त सभी पर। तो बाल विकास जो है वो किस किस पर बल देता है? तो वो इन तीनों कारकों पर बल देता है। बाल विकास का अध्ययन क्षेत्र है बाल विकास की विभिन्न अवस्थाओं का अध्ययन, वातावरण में बाल विकास पर पड़ने वाले प्रभावों का अध्ययन, व्यक्तित्व विभिन्नताओं का अध्ययन, उपरोक्त में से सही। तो बाल विकास में किसका अध्ययन किया जाता है, यही पूछा गया है। तो बाल विकास की विभिन्न अवस्थाओं का वर्णन बिल्कुल होता है। वातावरण पर बाल विकास में पड़ने वाले प्रभावों का बिल्कुल। व्यक्तित्व विभिन्नताओं का अध्ययन मतलब इसका भी ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। आगे चलते हैं। सर्वाधिक उपयुक्त जीवन रहता है का सिद्धांत है किसका है? सर्वाइवल ऑफ फैटेस्ट। सर्वाधिक उपयुक्त जीवन किसका है? लेमार्क, डार्विन, हैरिसन या मैकडूगल। तो सभी को पता है इसका अपना राइट ऑप्शन हो जाएगा, ये तो हट जाएंगे शिक्षा शास्त्र, लेमार्क या डार्विन, तो डार्विन, ठीक है। पूरा नाम चार्ल्स डार्विन। बिने साइमन परीक्षण द्वारा मापा जाता है। बिने साइमन हमने बुद्धि का किया था। तो देखो बुद्धि का क्या? सामान्य बुद्धि, विशिष्ट बुद्धि, अभिवित्तीय या अभिक्षमता। तो 19 में का राइट ऑप्शन हो जाएगा विशिष्ट बुद्धि। हमने बताया है जिस भी बच्चे की 100 प्लस जाएगी वो विशिष्ट बुद्धि, और 90 से 110 वो हो जाएगी अपनी 110 कितना हो जाएगा अपना? ये हो जाएगी अपनी सामान्य बुद्धि, सामान्य बच्चे की बुद्धि। जो 40 से नीचे जाएगा वो हो जाएगा जड़ बुद्धि वाला, मतलब मूर्ख व्यक्ति, मूर्ख बालक। संवेगात्मक विकास को प्रभावित करने वाला कारक है संवेगात्मक, कॉग्निशन को, डेवलपमेंट को। शारीरिक स्वास्थ्य, मानसिक थकान, ये सभी। अरे भैया अगर मान लो कोई बीमार है तो थोड़ी ना वो चीज़ें सीखेगा। मानसिक योग्यता, किसी में समझ कम है तो भैया उसे बराबर अपने प्रभाव डालने पड़ेंगे चीज़ों को सीखने के लिए। या थकान हो तो ये सभी किस पर डालने? कॉग्निशन पर, ठीक है। समझ को विकास करने की, किसी चीज़ को समझने की। कई लोग हैं जो समझते नहीं है बातों को, अपना फालतू का उसे ले जाते हैं दूसरे मार्ग पर। सामाजिक प्रत्याशाओं के अनुरूप व्यवहार की योग्यता का अधिगम सामाजिक विकास कहा जाता है। यह कथन किसका है? तो 21 में का हरलॉक, टी.पी. नन, मैकडूगल या रॉस। तो सामाजिक कभी भी आ जाए तो क्या होगा? हरलॉक। सामाजिक विकास सीखने का सर्वाधिक उपयुक्त अर्थ है कौशल अर्जन, ज्ञान अर्जन, व्यवहार में परिवर्तन या व्यक्तित्व समायोजन। तो सीखने का जो सर्वाधिक उपयुक्त अर्थ है, स्टार लगा लो, ये अपना हो जाएगा व्यवहार में परिमार्जन। अरे आपका व्यवहार ही तो बल देगा दूसरों के प्रति, तभी तो आपसे कहा जाएगा कि ये बच्चा ज्ञान अर्जन कर रहा है, या इसमें कौशल का विकास हो रहा है, या अपने आप में उसने समायोजन कर लिया है। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। समझ में आया? वाणी दोष नहीं है, ध्वनि परिवर्तन एवं अस्पष्ट उच्चारण, धीमी या तेज गति से बोलना, हकलाना और तुतलाना, दोष पूछा है उसने, और तीव्र अस्पष्ट वाणी। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा, देखो ध्वनि परिवर्तन, अस्पष्ट उच्चारण, वाणी दोष हो गया। हकलाना तुतलाना ये तो हो ही गया। तीव्र अस्पष्ट वाणी समझ ही में नहीं आ रहा, तो ये तीनों तो हो गए। धीमी और तेज गति से बोलना, अरे धीमी बोलो या तेज बोलो, जैसे हम भी बोलते हैं धीमी या तेज, तो ये वाणी दोष थोड़ी ना है। अगर हम चाकू डा पढ़ने लगें, राकू ला पढ़ने लगें, राकू ला जो कॉमन है लोग आप बोलते हैं, ठीक है, और सा को ता, ठीक है। प्राथमिक स्तर पर मूल्यों की शिक्षा देने हेतु सर्वोत्तम विधि कौन सी है? प्राथमिक स्तर पर, प्राथमिक स्तर मतलब 1 से 5 वाले बच्चों के लिए मूल्यों के महत्व को बताना, मूल्यों के पालन ना करने पर दंडित करना, दंडित वाला तो पैसे ही काट दो, अध्यापक के व्यवहार में मूल स्थापन, उपरोक्त में से सभी। अब देखो यहाँ पे उपरोक्त में से सभी आ गया। अब अगर ए ऑप्शन और सी ऑप्शन भी सही होगा तो ऑप्शन नंबर डी ही लगाना पड़ेगा। समझ में आया? लेकिन इसमें क्या है,
बीच वाला तो वैसे ही कट गया, तो उपरोक्त में से सभी तो होगा ही नहीं। लेकिन मूल्यों के महत्व को बताना, बच्चा समझ जाएगा क्या मूल्य क्या है। तो अध्यापक के व्यवहार में मूल स्थापन, यही होगा अपना राइट ऑप्शन, क्योंकि ऊपर के पहले दंडत करना तो होगा ही नहीं। मूल्यों के महत्व को बताना, बच्चे में इतनी समझ नहीं है कि वो मूल्यों का वर्गीकरण कर पाए, तो ए वाला भी ऑप्शन कट जाएगा, दो तो कट ही गए। उपरोक्त सभी में से आंसर हो नहीं सकता, तीसरा अपना ऑप्शन सही हो जाएगा। मूल्यों के वर्गीकरण में सम्मिलित नहीं है, क्या सम्मिलित नहीं है इन चारों में? मूल्यों के वर्गीकरण में आध्यात्मिक, एन कैन, नैतिक मूल और सांस्कृतिक मूल। तो देखो सांस्कृतिक और नैतिक तो रहेगा ही, लेकिन एन कैन का प्रकरण ये चीज़ किसी ने भी नहीं पढ़ी है, यानी कि अपना राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। आध्यात्मिक मतलब खुद का करेगा समायोजन, नैतिक मतलब जो उसे सिखाया जाएगा घर परिवार से, सांस्कृतिक जो सामाजिक अवधारणा है उसकी समझ, व्यक्तित्व के संगठन का स्वरूप है सामाजिक आर्थिक, मनोवैज्ञानिक शारीरिक, सामाजिक राजनीतिक और मनोवैज्ञानिक मतलब कौन सा व्यक्तित्व किस में सहायक होगा या संगठन का स्वरूप प्रदान करेगा बच्चे को या किसी के भी अधिगम को प्रभावित करेगा। तो देखो मनोवैज्ञानिक, साइकोलॉजिस्ट और शारीरिक अलग अलग है ना, शारीरिक गतिविधि और मानसिक गतिविधि अलग अलग है। मन में कुछ सोच रहे हो कर कुछ रहे हो, दिमाग में कोई बात चल रही है करना कुछ चाहते हो कर कुछ रहे हो, तो क्या हो जाएगा, इसका संगठन सही रूप है। ठीक है। आत्म केंद्रित व्यक्ति है अंतर्मुखी, बाहरमुखी, उभयमुखी, सामाजिक निर्भर। ये हमने तीनों आपको बहुत अच्छे से बताए हैं, अंतर्मुखी, उभयमुखी और बाहरमुखी। सामाजिक निर्भर हमने भी अच्छे से बताया है। तो आत्म केंद्रित व्यक्ति मतलब जो खुद को केंद्र में रख के कोई चीज़ करे, तो वो कौन सी होते हैं, बाहरमुखी व्यक्ति। ठीक है। अपने ऊर्जा बल लिबिडो को बाहर की ओर अभिव्यक्त करने वाले व्यक्ति का प्रकार होता है ज्ञानात्मक, कलात्मक, बहिर्मुखी या धार्मिक। तो इसका अपना राइट ऑप्शन हो जाएगा कलात्मक। अरे लिबिडो का यूज करेगा तो क्या बनेगी उसकी, क्रिएटिविटी। ठीक है, क्रिएटिविटी का सीधा सीधा संबंध किससे है, लिबिडो से, याद कर लेना। कक्षा 4 में एक बच्चा सदैव चिंतित और कुंठित रहता है, उसके अभिभावक से शिकायत करेंगे, मनोचिकित्सक के पास ले जाएंगे, स्वयं परामर्शदाता की भूमिका का निर्वाह करेंगे, उसे उसके भाग पर छोड़ देंगे। अरे भैया उस पर भाग पर छोड़ दोगे, क्या की टीचर हो फिर आप, समझ में आया। तो स्वयं परामर्श, टीचर का काम क्या है, किसी भी एक बीज को पानी देना, पोषण देना, ताकि उसका पर्याप्त विकास हो सके। समझ में आया। भाषा विकास का सिद्धांत नहीं है, अनुबंध का सिद्धांत, अनुकरण का सिद्धांत, अतिरिक्त शक्ति का सिद्धांत, परिपक्वता का सिद्धांत। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा अशक्ति शक्ति अतिरिक्त शक्ति का सिद्धांत, भाषा विकास। अरे बच्चे को जो कुछ आता है उसको थोड़ा और पुश करो, ज़्यादा चीज़ें सीखेगा। तो ये होगा हमारे टॉप 30 क्वेश्चन, और इसमें हमने नीचे आपको आंसर की भी दी हुई है, यहाँ से आप लगाना, मैच कर लेना, जो समझ में नहीं आता है कमेंट बॉक्स में डाल देना, हम आपको कर देंगे। और जो भी स्टूडेंट नया हो लाइक करे, शेयर करे, सब्सक्राइब करे, दोस्तों को बताएं और सेट पेपर लगाते रहे, ताकि उसकी तैयारी और अच्छे से हो पाए। इसी के साथ आशा करते हैं पढ़ने को कुछ नया मिला होगा, कुछ नया सीखा होगा। बने रहने के लिए धन्यवाद।